यार क्यों दिमाग खा रखा है यार। मम्मी क्यों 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 तंग कर रहा है यार, जान लेगा मेरी। ले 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 फोन ले मेरा। यार अब तू गा सॉरी, जान लेके मानेगा मेरी। वापस ना आइयो अब, वापस ना आइयो, ठीक है ना। फाइनली। यार ये साथ वाले घर से अब अच्छी क्यों आ रही है। अभी आता हूँ, एक मिनट। ठंड बहुत ज्यादा है यार, आज तो पढ़ाई करने का भी मन नहीं कर रहा ना मेरा। यार कल वाली आवाज, यार ये चक्कर क्या है यार, देखना पड़ेगा। मम्मी सुनो यार, एक बात सुनो मेरी। ये साथ वाली आंटी है, ये जो नए आए हैं, आप तो मिलते हो इनसे, तो इनकी जिंदगी में आजकल कुछ नवा चल रहा है कुछ। अरे नहीं मतलब कि दोपहर के 1 से 2 बजे के बीच में कोई आता जाता है इनके घर में। नहीं नहीं, मैं तो वैसे ही पूछ रहा था, बस मन करा, मैंने कहा पूछ लूं, ऐसे ही बस। लड़कियां तो लड़कियां, यार कमाल है यार, पूछ भी नहीं सकता मैं। यार बता तो दो यार, कोई आता है उनके घर में इतने इस टाइम के करीब बीच में, मतलब कोई आता जाता। नहीं वो आंटी कह रही थी आजकल मसाज करवा रही है रोज अपने बच्चों से। तुझे क्या हो गया अब। नहीं कुछ नहीं हुआ। हाँ थोड़ा साइड पे, थोड़ा साइड पे, साइड पे जा, साइड पे। ठीक है।